हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शैलेश एक्सपेरिमेंट। हाँ तो गाइस, आज की इस नए वीडियो में मैं एक ट्रिमल टूल मशीन बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो गाइस, इस ट्रिमल टूल की सहायता से आप सब घंटों की काम को मिनटों में कर सकते हो इजीली। तो फ्रेंड, ये मशीन आप सभी को थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना, और मेरे इस छोटे से चैनल पर नए हो गाइस तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइस, आज की इस धमाकेदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फाइनली गाइस हमारा ट्रिमल टूल मशीन पूरे तरीके से बनकर तैयार हो चुका है। तो गाइस इसको चलाने के लिए आप सभी को 12 वोल्ट का एडाप्टर का यूज़ करना पड़ेगा या फिर 12 वोल्ट की बैटरी। तो फ्रेंड मैंने 12 वोल्ट का एडाप्टर का यूज़ करूँगा इसको चलाने के लिए। तो फ्रेंड आप सब देख सकते हो कि ये कितना पावरफुल है और ये काम को बहुत ही आसानी से ये कर देता है। तो फ्रेंड आप सब इस ट्रिमल टूल को बनाने वाले हो या नहीं, प्लीज़ कमेंट करके मुझे एक बार ज़रूर से बताना। और गाइस इस ट्रिमल टूल की सहायता से आप सब MDF बोर्ड PVC पाइप में बिल्कुल आसानी से ग्रुप कटिंग कर सकते हो और अपना काम को ईजिली बना सकते हो। तो फ्रेंड आज के ये ट्रिमल टूल मशीन आप सभी को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके एक बार मुझे ज़रूर से बताना। तो मिलते हैं गाइस ऐसी और इंटरेस्टिंग और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।